चलने को तैयार है सीतामढ़ी से। ये सीतामढ़ी स्टेशन है और ये हमारा लोको है P210 WP7 गाजियाबाद। और ये पेट्रोल उठा पड़ा है हमारा। बस मुझे कंट्रोल लगाना है, जो कपड़ा गिरा पड़ा है वो कंट्रोल बस प्रेशर हो जाए सही लगा देंगे। इसके बाद प्रेशर होने के बाद हम कंट्रोल लगाएंगे, सप्लाई आएगी। और हमारा ये सीतामढ़ी जंक्शन जो कि हमारी लिथवी एक्सप्रेस है बोली, ये गाड़ी लेके जानी है मुझे। अब बस कंट्रोल लगाना है मुझे अपना।